गाइस, अगर आप जाने अनजाने में किसी तार को टच कर जाते हो तो आपको जोर सा झटका लगता है, लेकिन क्या कभी आपने यह सोचा है कि तार पर बैठी हुई चिड़िया को करंट क्यों नहीं लगता? डोंट वरी, मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली चिड़िया एक ही तार पर बैठी हुई होती है, इसलिए सर्किट पूरा नहीं होता और चिड़िया को करंट नहीं लगता है। यानी कि जब भी हम बल्ब में एक ही तार को जोड़ते हैं तभी बल्ब प्रकाशित नहीं होता। जैसे ही हम दोनों तार को जोड़ देते हैं वैसे सर्किट पूरी हो जाती है और बल्ब प्रकाशित होने लगता है। गाइस, इसी तरीके से अगर आप हवा में रहकर किसी एक तार को छूते हैं तो आपको भी करंट नहीं लगेगा। गाइस, ये अमेजिंग फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर बताना और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में।